इन पैरट्स को मैंने सारी फीड भी डाली हुई है, सब कुछ डाला हुआ है, सब कुछ ओके था। लेकिन जो ये पैरट है ना, इसको पता नहीं क्या हुआ है, ये थोड़ा सा बीमार हुआ है। इसको मैंने मेडिसिन दी है, पैनाडोल सिरप दी है इसको, लेकिन अब ये एक्सपायर हो गया थोड़ी देर बाद। अब मुझे इस चीज़ का बहुत दुख लगा है कि जब मैं आया हूँ ना, इधर इस तरह बैठा हुआ था, नीचे जाली में फंसा हुआ था। मुझे देख के बड़ा दुख हुआ है और ये अभी एक्सपायर हो गया। अब मुझे ना बहुत दुख हो रहा है। अब मेरे पास 9 पैरेट रह गए, 10 पैरेट थे इसके साथ।